अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद होगी आप खैरियत से होंगे। गाइस प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ये पिछले व्लॉग में हमने बनाया था TDA2030 का एम्पलीफायर का सर्किट 5 वाट का। अब बनाएंगे हम TDA2030 का सर्किट, जिसे हम करते हैं डिलीट। न्यू प्रोजेक्ट। ये गाइस PCB ड्राइड सॉफ्टवेयर है। इससे हम PCB डिज़ाइन करते हैं, यानी कि जो भी IC वगैरह हो या SMD का भी डिज़ाइन हो सकता है। इससे बहुत प्यारा सॉफ्टवेयर है, आप भी इस्तेमाल किया करें। अब हम TDA2030 करेंगे इस पे। TDA2030 का IC का बनाएंगे इससे सर्किट। ये ओके हो गया प्रोजेक्ट। ये हमारा हो गया TDA2030 का। अब इससे हम सर्किट बनाएंगे इधर। उसी तरीके से गाइस ये भी 5 पिन IC है, थोड़ा सा डिफरेंट है इसमें। इसके वाट ज़्यादा और वोल्टेज इसको नेगेटिव पॉजिटिव में दिए जाते हैं। इससे आप IC से 5 इंच तक बूफर भी चला सकते हैं। इस IC का भी सिंबल इधर कैसी यानी कि सर्किट में नहीं है, ये देख लो। 5 पिन IC का नहीं है। ये स्ट्रिप है हमारी, और ये वेरिएबल है। इधर आ जाते हैं हमारे IC। इधर भी इसका सिंबल नहीं है कि ये हमको खुद ही बनाना पड़ेगा। ओके गाइस, शुरू करते हैं। एक, 2, 3, 4, 5। ये हमारी 5 पिन आ गई। अब इसको थोड़ा सा दायरे छोटे लगा देते हैं।
ये हमारे आएंगे एक शरीयती हम 1 2 3 4 5। इसका भी सिंबल तैयार कर लेते हैं आईसी का। करके रख ही लेते हैं। ओके गाइस, इधर लगा लेते हैं इसका हीट सिंक का बना लेते हैं। हीट सिंक का भी आइकॉन बना लेते हैं। पहले ऐसा करते हैं, ये काम ख़त्म करते हैं। ये काम, ये सिंबल को हम ये हमने सिंबल बना लिया। ये यानी कि बैक साइड आएगी यहाँ पर। ये बैक साइड वैसे वाज़ेह हो जाती है। सिंबल तैयार हुआ होगा तो ये हमको बाद में बनाने में भी आसानी आ जाएगी। ओके गाइस, ये आ गया। ये आ गया गाइस। अब 2030 IC के सिंबल को हम कर लेते हैं सेव।
ये ऐसे आ गया। इसको हम कर लेते हैं सेफ। ओके गाइस, ये हमारा सेफ हो गया। अब हम इधर से इसको डिलीट भी कर देंगे। ये हो गया डिलीट। ओके गाइस, और हम निकालना चाहेंगे तो निकाल सकते हैं इसे। ये हमारा सेफ हो गया। इधर कहीं होगा। ये आ गया गाइस, ये देखो, ये सेफ हो गया। अब जहाँ चाहे वहाँ हम इसको ना सेट कर सकते हैं। ये इधर से एक्यूरेट सेटिंग आ गई। ओके गाइस, इस चीज का भी आपको पता चल गया इसका आइकॉन कैसे बनाते हैं 2030 IC का। तो गाइस शुरू करते हैं। इधर से हम एक अदर रजिस्टर पकड़ेंगे, 7.5 की ले लेते हैं। और कैपेसिटर पकड़ लेते हैं। वन यूएस को अब एक और पकड़ लेते हैं। इसी तरीके से रजिस्टर्स कॉपी कर लेते हैं, जब जरूरत होगी निकाल लेंगे।
और नेगेटिव वोल्ट और पॉजिटिव वोल्ट लिख लेते हैं। और ये लाइन ग्राउंड वाली 2 mm तकरीबन कर ही लेते हैं 2 mm। ये हमारी 2 mm हो जाएगी। ओके, ओके गाइस, ये बड़ा कर लेते हैं। और ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब बारी आ गई इसकी आईसी की। 80 इसको कर लेते हैं हम सेट। ये हमारे आ गए आईसी के पॉइंट। मजबूत पेंट होल 12 होलों का साइज कर देते हैं। और ये पॉजिटिव वोल्ट आ गया, यहाँ पे लिख लेते हैं पॉजिटिव। इसकी लेयर कर लेते हैं 0.20। ये इधर लिख लेते हैं पॉजिटिव आ जाएंगे इधर वोल्ट हमारे, और इधर आ जाएंगे नेगेटिव। यहाँ आ जाएगी ग्राउंड। ग्राउंड भी साथ ही लिख देते हैं जी। ग्राउंड पे आएगा जी। जी कर लेते हैं हम 2 mm का।
ये आ गया हमारा ग्राउंड पॉइंट। ओके, यहाँ पे भी आ गया हमारा ग्राउंड। ओके गाइस, अब इसके कंपोनेंट्स के सर्किट जो हमें रेजिस्टेंस लगानी है वैल्यू वो लिख लेते हैं। यहाँ पे आएगी हमारी 47 के ये इसका सेल हो गया, ये आएगी 90 डिग्री में। ओके गाइस, सैंतालीस के आ गई ग्राम पे। ये हमारी फीडबैक पे आएगी 22 के। मैं आपको नेट वाला नहीं दे रहा, जो एक्यूरेट सर्किट है वो आपको इंशाल्लाह ताला सिखा रहा हूँ। और इधर हमारी आ गई 220 से लेकर 560 ओम तक लगा सकते हैं। इधर हम लगाएंगे 220। ओके गाइस, आप इनपुट कम चाहिए आपको तो फिर आप कंप्यूटर वगैरह साथ लगाना हो तो फिर आप इधर लगा सकते हैं 560, 330, 560। अगर बूफर लगाना हो तो फिर इधर 15 के और इधर 330 ओम। अब हम लिखेंगे ये कैपेसिटरों के नंबर। ये हमारे आ गए कैपेसिटर 1 UF। ये 90 डिग्री को अब खत्म कर लेते हैं 1 UF। ओके गाइस, यहाँ पे आ जाएंगे हम। इधर हमारा लगना है 22 UF। 22 से लेकर 47 तक लगा सकते हैं। सोलह वोल्ट में लगा लें, 25 वोल्ट में लगा लें। ये हमारा माइलर लगेगा, इधर माइलर लगेगा 104 का। ये 104 का माइलर लगेगा।
ये हमारा माइलर आ गया 104 का। ये हमारा काम गलत हो गया गाइस। ये हम इसके हीट सिंक की जो होता है वो लगाएंगे इंशाल्लाह ताला। ये हमारा हीट सिंक आएगा। ये हमारा हीट सिंक आएगा गाइस। हीट सिंक का भी सिंबल तैयार कर देता हूँ। इसको गाइस जल्दी से हम समेटते हैं। इस तरह का अगर हीट सिंक लगाएंगे गाइस तो आईसी जलेगा नहीं।
गाइस आप कहते तो हो गए वीडियो बहुत बड़ी बनाता है, लेकिन वीडियो देखने में आपको फायदा ना हो, उस वीडियो का फायदा क्या है। आपको समझ ना आए तो फायदा है कोई नहीं वीडियो का। प्लीज वीडियो को पूरा वॉच किया करें। ये हमारा आ गया हीट सिंक का सिंबल तैयार हो गया। तो गाइस जैसा भी हो कबूल करना। अब गाइस ग्रीन मास्क अगर आपने करना है पीसीबी को तो ग्रीन मास्क के डॉट लगा देते हैं। आईसी का सिंबल रहने देते हैं। ओके गाइस, ये हमारा रह गया अब इनपुट लिखना। ये हमारा इन आ गया यहाँ पे गाइस, ये ना आ गया हमारा नेगेटिव पॉजिटिव ग्राउंड आ गई। ये स्पीकर आ गया, स्पीकर लिख देते हैं। एसपी के बहुत है, समझ आ जाएगी। ये हमारा तकरीबन 90 डिग्री में आएगा। तो गाइस ये हमारा स्पीकर आ गया। अब हम लिखेंगे वही जो हर वीडियो में तकरीबन लिखते हैं। हमारे चैनल का नाम, हम गाइस इसको सेव करने का तरीका और पीडीएफ भी बनाकर दिखाएंगे। पीडीएफ या पिक्चर, पीडीएफ सेव कराएंगे तो बेहतर चल लगेगा। पिक्चर दिखाएंगे आपको, इसकी लेआउट की भी और ऊपर वाली साइड की भी। अब हम लिख लेते हैं ये हमारा चैनल आ गया। ये उल्टा आएगा नीचे की साइड पे और इसको कोशिश करते हैं 90 डिग्री में लाने की। इधर लिखने की कोशिश करते हैं, ये आ गया। कहीं और आता है तो लिख लेते हैं, ये आ गया।
इसी तरीके से ऊपर वाली साइड बनाते हैं। ये करते हैं खत्म, इसको करते हैं ओके। ये हमारा आ गया ऊपर वाली साइड पर। फिट को फिट करने के लिए आपको 2 होल चाहिए, तो ये होलों को सुराख भी कर लेते हैं। ये आ गया हमारे होलों का सुराख। ओके गाइस, अब इसका साइज निकालते हैं। ये हमारी कितनी किट बनी है, तो हम इसको करते हैं 40 पे, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। 40 पे नहीं लगेगा ये। अब फिर चेक करते हैं। $42 पे आएगा तकरीबन। ओके गाइस, इधर 50 mm है तकरीबन। इधर चेक करते हैं कितने पे आएगा। 30 पे हाइट चेक कर लेते हैं इसकी, 30 पे क्या रहता है। छोटा हो गया। $36 आएगा, 36 mm तकरीबन। ये 36 आ गया। ओके गाइस, अब हम इसको कर लेते हैं सेव प्रोजेक्ट को, ताकि ये हमारा डिलीट ना हो जाए। अब गाइस आपको बताता हूँ, इसका PDF बनाना हो तो ऐसे बनाते हैं। ये आ गए आप A4 पे, ये पोर्ट्रेट आ गया। ये कितने PCB आपने निकालने हैं, 4। ये हमारे आ गए PCB आ गया। ओके गाइस, 1 mm का देते हैं डॉट। ये हमारा आ गया। ये देखो गाइस कैसा बना है। अब ये बढ़ा भी सकते हैं गाइस, और ज्यादा भी आ जाएंगे। सॉरी, ऑटो लाइन करनी भूल गया था। ओके, अब इसको क्या करते हैं, इसको ये हमारी ऊपर वाली साइड आ गई है इसी। ये इसको करते हैं 2 mm तकरीबन।
छोटा सा सर्किट गाइस। बारह वाट का है ये। अगर आप इस आईसी की जगह पे लगाएंगे, ये कलर देख लो, ये इधर का भी कलर देख लो। ओके गाइस, ये अगर आप इंफ्रारेड में कर देखना चाहें तो देख सकते हैं, ये ऊपर की तरफ भी छप जाएगा। अगर अब इसको इंफ्रारेड में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। कैसा खूबसूरत बना है गाइस। अब आ जाते हैं इमेज की तरफ। ये गाइस आप करीब से देखो, ये हमारा आ गया, खत्म किया, ये ऊपर वाली साइड आ गई हमारी। इसको भी सेव कर लो और अब इसको इंफ्रारेड करते हैं, कैसी लगती है देखो गाइस, कैसा लुक निकला है। अगर पीसीबी पे ब्लैक पेंट और यहाँ वाइट लिखा हो, पीसीबी बहुत ज्यादा लुक निकलेगा, बहुत खूबसूरत पीसीबी निकलेगा ये। अब ये आपको चेक करा देता हूँ गाइस। ये आप इंफ्रारेड में भी कर सकते हैं। ये देखो, ऊपर का लुक अगर आपने ऐसा बनाना हो तो ऐसा भी बना सकते हो, ताकि हर लेयर की ऊपर भी डिजाइन लिखा हुआ नजर आए। इसके लिए ये हमको सीधा लिखना पड़ेगा। ओके गाइस, दुआओं में याद रखिएगा। हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। अल्लाह आपका हामी नासिर हो।